गाइस मैंने लेना था अपने लिए एक पीसी, तो मैं चला जाता हूँ नेहरू प्लेस में। मेरा बजट था गाइस 10,000 रुपये। तो मैं सभी दुकानों से प्राइसिंग ले लेता हूँ। फाइनली मुझे एक दुकान से बेस्ट प्राइस मिल जाता है और मैं अपना पीसी वहीं से बिल्ड करवाता हूँ। इस पीसी में हमने यूज़ किया है S61 मदरबोर्ड और i5 3500 प्रोसेसर। और गाइस मैंने थोड़ी अच्छी परफॉर्मेंस के लिए मैंने 120 GB के NVMe को भी इस बिल्ड में लगवाया है। और गाइस इस बिल्ड में हमने सेकंड हैंड 750 Ti भी लगवाया है अच्छी परफॉर्मेंस के लिए। उसके बाद गाइस मैं इस पीसी को पैक करवा के ले आता हूँ अपने घर पे।